और हम जीते हैं ब्लॉगिंग के लिए। सो गाइस फाइनली हम आ गए हैं पार्ट 3 बनाने जेम्स स्पाइन क्लिनिक का। सो गाइस थैंक यू सो मच टू डॉक्टर पीयूष एंड टू यू गाइस कि आपने इतना मैसिव सपोर्ट दिखा था पार्ट 1 और पार्ट 2 में। तो आप ही के लिए लाए हम पार्ट 3। तो जिनको नहीं पता उनके लिए आज सर तो बता ही देंगे, बाकी जिनको पता है जेम्स स्पाइन क्लिनिक किस चीज में डील करते हैं क्लिनिक में तो वो देख सकते हैं। बाकी आप हमारे जो न्यू व्यूअर जुड़ रहे हैं उनको बता दो कि ये जेम्स स्पाइन क्लिनिक नाम क्यों है और यहाँ पे क्या क्या चीजें प्रोवाइड हो जाती है। जेम्स स्पाइन क्लिनिक में हम बेसिकली स्पाइन की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उससे डील करते हैं। नॉन सर्जिकली पेन मैनेजमेंट होती है कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट के थ्रू, कपिंग थेरेपी, नीडलिंग थेरेपी, ISTM रिलीज, मैनुअल मोबिलाइजेशन, स्ट्रेचिंग, मसल बैलेंसिंग, फिजियोथेरेपी, मोडेलिटी एंड द लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन। सो गाइस ये होने वाला है एवरीथिंग अंडर वन रूफ। सो गाइस बिना किसी देरी के यार पार्ट 3 स्टार्ट करते हैं। और सर आज मेरे बड़ा बॉडी में पेन है तो इसी वीडियो में आपको रीजन पता चलेगा मेरे पेन क्यों हो रहा है और इसी वीडियो में अपना पूरा बॉडी का पेन भी ठीक कराने वाला हूँ थ्रू कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट एंड मसल रिलीज। तो गाइस बिना किसी देरी करते हैं हम लोग स्टार्ट। मुझे बिल्कुल सबर नहीं हो रहा तो लेट्स स्टार्ट दिस व्लॉग। अभी जैसे नमन ने ट्रांसफॉर्मेशन करी है, 35 kg वेट लूज करा है। 35 kg इज अ बिग नंबर। 35 किलो वजन लूज करना आसान नहीं है। बॉडी के अंदर इतने सारे मैसिव चेंजेस आए हैं जिस वजह से मसल्स में और जॉइंट्स के अंदर सोरनेस है। हम आज मल्टीपल थेरेपी से इसकी मसल्स को और जॉइंट को रिलीज करेंगे और साथ साथ मैंने इसको ये भी बोला है कि अब जैसे तुम्हारी ट्रांसफॉर्मेशन कंटिन्यू है तो बीच बीच में तुम ट्रीटमेंट लेके मसल बैलेंसिंग अपनी कराते जाओ जिससे आगे दिक्कत ना बढ़े। मतलब सर ऐसा है कि जो भी लोग ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं या नहीं भी करते उनको ये नीड पड़ी जाती है। देखो मसल बैलेंसिंग, मसल वियर एंड टियर जब तुम ट्रांसफॉर्मेशन में हो, वेट लिफ्टिंग में हो, सब में प्रॉब्लम्स आ ही जाती है तो उस टाइम पे जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो गाइस रीजन तो पता चल गया ये, अब इसका सोल्यूशन भी हमारे पास है ही है तो चलो बढ़ते हैं अपने सोल्यूशन की ओर। सो गाइस अब हम करा रहे हैं कैरोप्रैक्टिक। पेन तो नहीं हो रहा ना? नहीं गाइस ये देखना तो जैसे हो रहा है ना ये बहुत रिलीफ मिल जा रहा है कसम से। गाइस जस्ट लिसन द क्रैकिंग साउंड। फनी क्रैकिंग साउंड है, फनी क्रैकिंग साउंड। बेसिकली ये क्रैक्स में बताता हूँ क्या होता है। हमारे जॉइंट्स के अंदर जब हवा भर जाती है, एयर बबल्स आ जाते हैं तो उस वजह से ये क्रैकिंग साउंड डेवलप होते हैं। हम जैसे जैसे रिलीज कर रहे हैं ना वो एयर बबल्स खत्म हो रहे हैं जिसकी वजह से जॉइंट फ्री हो जाता है। दूसरा, जॉइंट की जितनी भी रीपोजिशनिंग है वो सारी अलाइनमेंट हो जाती है। आज हम अभी इसके बात करने वाले हैं ISTM इसे बोलते हैं इंस्ट्रूमेंटेड असिस्टेड टूल है ये, जिससे मसल रिलीज होती है। तो जो भी इनके बैक स्पाइन पे, पैरास्पाइनल मसल्स पे इस एरिया में जो सोरनेस है जिनकी वजह से ये सारा उससे रिलीज करने में काफी हेल्प करता है। आप कह सकते हैं इट्स लाइक अ मसाज टूल, लेकिन ये बहुत इफेक्टिव और डीप रिलीज करता है। इसका जो इफेक्ट है वो जनरल मसाज और थंबिंग से उतना नहीं आता। ये मोस्टली जिम जाते हैं जो बॉडी बिल्डर्स के लिए, जिनकी मसल स्टिफनेस ज्यादा है, उनके लिए बहुत यूज। गाइस अब हो रही है हमारी नीडल थेरेपी। देख सकते
जॉब। ये जो 2 नीडल्स हमने डाली है ना मसल्स पे, ये दोनों मसल को डीप रिलीज करने के लिए, जो हमारा क्या होता है एक पेन गेट मैकेनिज्म चलता रहता है, ये उसको बिल्कुल ब्रेक कर देता है। ये नीडल अंदर जाएगी, 15 मिनट तक इसमें रहेगी, और ये जो कंटिन्यूएशन में इनको इस एरिया में पेन चल रहा था वो धीरे धीरे पेन मैकेनिज्म, पेन गेट को ब्लॉक कर देगा और मसल जो स्पाज्म में है उसको रिलीज कर देगा। तो गाइज यहाँ अब ये मेरी हो रही है नीडल थेरेपी के बाद कपिंग थेरेपी। जैसे कप लगते हैं फिर हमें सर बताएंगे कि ये कप थेरेपी किस काम आती है हमारी। कपिंग थेरेपी के बेसिकली जो फायदे हैं ना, ये लोकल एरिया में देखो, जैसे यहाँ सक्शन करके और जो एरिया ऊपर उठा हुआ है वहाँ पे रेडनेस हो जाएगी। इसका मतलब वो इस लोकल एरिया में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा देगा। जब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा देगा तो उस एरिया को प्रोटीन, विटामिन सब कुछ ब्लड से और ज़्यादा मिलेगा और अपने आप वो मसल बेटर होगा, पेन कम होगा और पेशेंट को काफ़ी रिलीफ फील होता है। इसी में ड्राई कपिंग है ये, इसी में होती है वेट कपिंग। वेट कपिंग में हम क्या करते हैं कि फिर इस कप को निकाल के और इस एरिया में हम ब्लेड से, सर्जिकल ब्लेड से कट्स कर देते हैं। तो जो सुपरफिशियल ब्लड हमारे बैक ऑफ द वॉल पे चिपका हुआ होता है, टॉक्सिक ब्लड, वो सारा का सारा बाहर आ जाता है, क्योंकि उसका कोई और वे नहीं है बाहर आने का। तो वो हम सर्जिकली उसको करके ब्लेड से कट और उसे वेट कपिंग कहते हैं, उस वेट कपिंग के थ्रू बाहर निकाल देते हैं। वो एक डिटॉक्स थेरेपी भी कह सकते हैं, डिटॉक्स कपिंग भी चलती है, काफ़ी कुछ कहते हैं लोग, हिजामा भी कहते हैं। तो अलग अलग तरीके की है। इन दी एंड पेन रिलीफ और मसल रिलैक्स का ही सारा पर्पस है। जैसे कि आपने इस ब्लॉग में देखा, मेरे कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट, नीडल थेरेपी, मसल गन और सर वो थर्ड वाली कौन सी थी? कपिंग थेरेपी, कपिंग थेरेपी, आईएसटीएम। गाइस लिटरली बता रहा हूँ यार, मजा भी आया, रिलीफ भी मिला। आप जरूर आओ गाइस, लिटरली जैसा मैंने आपको पार्ट 1 पार्ट 2 में बोला था। और गाइस लिटरली जो बंदे आए हैं ना, उन्होंने मुझे पर्सनल मेरे अकाउंट में ना इंस्टाग्राम पे उन्होंने मुझे डीएम करे कि थैंक यू सो मच सर, आपने यहाँ की वीडियो बनाई। जो चीज हमारी सर्जरी से नहीं जा रही थी ना, वो यहाँ पे बिना सर्जरी के आपने उनकी चीजें गायब कर दी। उनकी जैसे पेन था, यहाँ पेन था, बदन में पेन था, घुटनों में पेन था, वो सब यहाँ आके ना उनकी बिना सर्जरी के हुई है। कई बार ना हमें भी नहीं पता होता कि कई बार केसेस कैसे हैं, कैसे सर्जरी होगी, क्या सर्जरी होगी। कई केसेस आए हैं जिसमें कि पेन जा ही नहीं रहा, डॉक्टर ने सर्जरी के लिए बोल दिया। हमने फिर भी कोशिश करा कि चलो वी कैन जस्ट गिव अ ट्राई, और उसमें पेशेंट ठीक हो गया। एमआरआई, एक्सरेज वगैरह सारी रिपोर्ट्स देख के जो जरूरत थी, जो हम कर सकते थे, हमने किया और पेशेंट्स को काफी रिलीफ हुआ। बल्कि दूर दूर से पेशेंट्स आते हैं कि भाई मैं बैठ नहीं पाता, एग्जाम टाइम में नहीं बैठ पाता, यंग एज वालों को बैक पेन के सीवियर इश्यूज हो जाते हैं। तो ये जो पैरामेडिकल की थेरेपीज हैं ये बहुत इफेक्टिव हैं। और नॉन मेडिकेशन, आप बिना कोई शरीर में अपने केमिकल डाले, पेन किलर्स डाले, आप इनसे काफी अच्छा गेन कर सकते हो, मसल्स की स्ट्रेंथ को, पोस्चरल करेक्शन को और अपने पेन को कम कर सकते हो। और गाइस जैसे आपको पता है मेरे कितना खतरनाक वाला सर्वाइकल का प्रॉब्लम हो गई थी, वो डॉक्टर पीयूष सर ने ही किया था यार, आपको पता ही है लामरजस की व्यूअर्स को। अच्छा सर, कोई ऐसा पेशेंट आया कि बहुत दूर से, सबसे दूर के कौन आया आपके पास? हमारे पास तो बिहार से, केरला से एक पेशेंट आए थे। एक पेशेंट है जो यूपी के ही एक दूर, जहां से 3-4 घंटे की दूरी से आते हैं। हमारे इंस्टाग्राम पे भी उनका रिव्यू है। उनको 3 साल से बैक पेन की प्रॉब्लम थी और सब हाथ छोड़ चुके थे और वो यूपीएससी के लिए तैयारी कर रहे हैं। और अब उनका पेन पहले दिन पे 10 आउट ऑफ 10 पे आए थे और अब उनको 1 महीने में हम उनको सिर्फ हफ्ते में 1 बार ही बुलाते हैं और 4th वीक में उनका पेन 1 रह गया था 10 में से। वो बैठ भी नहीं पाते तो पूरी तरीके से बैठ पाते। हेड्स ऑफ यार सर को कि बिना सर्जरी के इतना सब कुछ पेशेंट्स को ठीक कर देते हैं। और गाइस लिटरली आप भी आओ, और जो मेरे चैनल के थ्रू आएगा उससे डिस्काउंट हर बार मिलता ही मिलता है। तो बिना किसी तरीके यार करते हैं इस ब्लॉग को एंड। बाकी मुझे बहुत रिलीफ मिला है कसम से। तो यार वीडियो एंड करते हैं और आपको पता है वो करना क्या है, लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब।